You may be seated, please. Hallelujah. Hallelujah. Can I hear a loud hallelujah? Kya main zor se hallelujah sun sakta hu? That's great. Now I know Ranchi is alive. Ye bahut acha hai. Rab mujhe lag raha hai ki Ranchi zinda hai. Can you just lower this light? Yeah, that's good. This lights was actually blinding me. And I wanted to see your face, but I can't still see your face, but I can see you are all there. और ये जो रोशनी है वो मेरे आंख को कमजोर कर रही थी, मैं आपको देख नहीं पा रहा था, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ और आप सब यहाँ पर हैं। I'm so honored to be in Ranchi, another occasion at this moment. और मैं रांची में आकर बहुत ही आदर महसूस करता हूँ इस उत्सव में आकर। I was here 2 months back. और मैं 2 महीने पहले यहाँ पर था। And I had wonderful time ministering God's word to God's people. और एक बहुत ही अच्छी सेवकाई परमेश्वर के लोगों के बीच में मैंने की। I'm so grateful to God for the Sharon prayer group. मैं परमेश्वर को बहुत धन्यवादित हूँ शरण प्रार्थना समूह के लिए। And who is led by Sister Rajmani? जो कि सिस्टर राजमणि के द्वारा अगुवाई की जाती है। This is Sister Rajmani. Can we give a Lord a clap offering? ये है बहन राजमणि, क्या इनके लिए एक जोरदार ताली बजा सकते हैं? This entire arrangement has been done under her leadership. ये जो सारा अरेंजमेंट है इनकी अगुवाई में किया गया है। I don't think anybody can deny this beautiful arrangement. और मुझे नहीं लगता कि कोई इसको देखकर ना कह सकता है। It is such a beautiful arrangement, is it not? और ये कितना सुंदर अरेंजमेंट है या नहीं? Amen. Amen. And that itself tells me that how much she loves God. और ये बताता है कि परमेश्वर हमसे कितना प्यार करता है, परमेश्वर से कितना। That itself shows how much she loves God. और ये दिखाता है कि ये परमेश्वर से कितना प्यार करती हैं। Amen. Amen. And how much she loves God's people. और ये कितना ज़्यादा परमेश्वर के लोगों को प्यार करती हैं। We are going to be ministering God's word tonight and also tomorrow night. और हम परमेश्वर के वचन की सेवकाई में जाएंगे आज और कल की शाम। And I appreciate your faith for honoring this invitation this evening. और मैं आपकी बड़ाई करता हूँ, आपके विश्वास की बड़ाई करता हूँ कि आज की शाम आपने अपने आदर को दिखाया है। All those who come to the presence of God, nobody was disappointed, is what the Bible says. और जो कोई भी परमेश्वर के पास आया उनमें से कोई भी दुखी होकर ना लौटा, ऐसा बाइबल बताती है। That has been my experience all the time. और ये मेरा अनुभव रहा है हर घड़ी। This is not a political meeting. और ये कोई political सभा नहीं है। This is a spiritual meeting. ये आत्मिक सभा है। Amen. Amen. We have come here to discuss God. हम यहाँ आए हैं परमेश्वर के बारे में बातचीत करने। And God is in this place. और परमेश्वर इस स्थान पर है। Before I begin to preach. इससे पहले कि मैं प्रचार करना शुरू करूं। I want to honor our international friends who are sitting there. I was told that they are from United States of America. Can I see you all standing on your feet, please? हमारे जो दूसरे देश से अमेरिका से जो आए हैं उन दोस्तों का भी हम स्वागत करना चाहते हैं। Would you mind walking up down the aisle? मैं चाहता हूं कि क्या आप लोग आ सकते हैं? Would you mind walking down the aisle here on the stage? आप मंच पर आ जाएं। All you who have come here from USA, I think I was told you are from the YWAM team. जितने लोग भी YWAM टीम से आए उनको रिक्वेस्ट करते हैं, हम चाहते हैं कि आप सामने आ जाएं। Keep your claps on, my dear brothers. आपकी तालियों को बजाते रहे मेरे प्रिय भाई और बहनों। We are so honored for all these people who are here. हम कितने आदर को महसूस करते हैं इन लोगों के लिए जो यहाँ पर हैं। Keep your claps on. Let us show them how much we love them. आइए तालियों को बजाएं, उनको बताएं कि हम उनसे कितना प्रेम करते हैं, हम यीशु मसीह से कितना प्रेम करते हैं। बहुत धन्यवाद आने के लिए। Where is the worship team? Worship team कहाँ है? Jacob. Hallelujah. Hallelujah. So nice to see you all here. और ये बहुत अच्छा है आप लोगों को देखकर यहाँ. They are now going to speak in Hindi. और ये हिंदी में बोलेंगे अभी. No. Yeah, please. You know Hindi? धन्यवाद. यीशु तुमसे प्रेम करता है. सुंदर है. Amen. Amen. Where's the worship team?
They should not be running at the back. They should be somewhere close by. बिल्कुल नजदीक आ जाएं worship team. Bring your guitars quickly, and we're going to all sing together one song for the glory of God, India and America together. Go team. और हम चाहते हैं कि भारत और अमेरिका एक साथ मिलकर परमेश्वर की आराधना करें। We are going to sing a song together to worship God. और हम सब लोग मिलकर परमेश्वर की आराधना करने के लिए आएंगे। I'm sure many of you from United States knows this song. It's a very common song. Take the mics, please. आप माइक्स ले लें। To give them the mics. You deserve the glory. You don't know this song? You learn after me. It's a very simple song. You learn it after me. Come on, you take the mic. Give me A. Quickly, where's the drummer? You deserve the glory and the honor. You can learn this song. We learned it from the United States. For I'm, amen. You deserve the glory. Oh, come on, instrumentalist, quick. And the honor as we lift our hands in worship. As we lift your holy name. Come on quickly, I won't need the noise. Braille. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Come on, amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we lift your holy name. You deserve the glory. Come on, church. Person in Ranchi needs God in their life. और ये वो समय है जब
की जरूरत है राज्य के हर एक लोगों को. The Bible says God is our helper. क्योंकि बाइबल बताता है परमेश्वर हमारा सहायक है. The Bible says that God is our savior. बाइबल कहता है परमेश्वर हमारा उद्धार करता है. And our help comes from God. और हमारी सहायता परमेश्वर से आती है. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. धन्यवाद यीशु. Thank you Jesus. धन्यवाद यीशु. Thanks for coming. Please come tomorrow also. And we're going to sing a song together tomorrow. Hallelujah. Where's my book? You can just sit on there somewhere. Yeah. I'm not going to be speaking too long this evening. आज की शाम मैं बहुत लंबा नहीं बोलूंगा. I'm just going to try to build your faith on God. मैं कोशिश करूंगा कि परमेश्वर के ऊपर जो आपका भरोसा है, विश्वास, उसको मैं बनाऊं. It is God's intention that you need to put your faith on him. और ये परमेश्वर की इच्छा है कि आप अपना विश्वास उस पर रखें. Because the Bible says that each one of you belong to him. क्योंकि बाइबल बताती है कि आप में से हर एक लोग परमेश्वर के हैं. The book of Isaiah 43rd chapter and the 7th verse the Bible says. यशायाह 43 अध्याय और उसके 7वें पद में बाइबल बताती है. God is your creator. कि परमेश्वर आपका रचयिता है. And he has created you and me for himself. और परमेश्वर ने आपको और हमको बनाया है अपने लिए. The book of Psalms 100 and the verse 3 the Bible says. भजन संहिता उसका 100 अध्याय 3 पद में बाइबल बताती है. We all are his. हम सब उसके हैं. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. All that I'm going to be speaking is from the Holy Bible. और हर एक वो बात जो मैं बोलूंगा वो इस पवित्र बाइबल से. Because I found God when I began to read the Holy Bible. और मुझे परमेश्वर तब मिला जब मैंने वचन पढ़ना शुरू किया. And God explained about his identity to me. और परमेश्वर ने अपने पहचान को मेरे लिए खोला. And I'm sure the Christians may be also having the same kind of an experience. और मैं विश्वास करता हूँ कि मसीही लोगों के पास भी ऐसा एक अनुभव होता है. I'm sure the worship team also understands what I'm saying. और मैं आशा करता हूँ कि जो worship team है इस बात को समझती है. Amen. Amen. I'm so thrilled. और मैं बहुत उत्साहित हूँ to meet the leader of a political party who believes in the living God. मैं एक ऐसे राजनीतिक दल के अगुवे से मिल पाता हूँ जो कि परमेश्वर पर, जीवित परमेश्वर पर विश्वास करता है. Sir, I'm excited within me about the exhortation that you said that every man needs to pray to God. और मैं इस बात से बहुत उत्साहित हूँ सर कि आपने कहा कि हर एक व्यक्ति को जरूरत है कि वो परमेश्वर को ऊंचा करे, उससे प्रार्थना करे. Praise God for this man who is in the political system. परमेश्वर को इस व्यक्ति के लिए धन्यवाद जो इस राजनीतिक सभा में है. Who believes in the living God. जो जीवित परमेश्वर पे विश्वास करते हैं. Thank you, sir, for coming here. धन्यवाद सर यहाँ आने के लिए. Amen. Amen. I want to draw your attention to a few experiences of certain people in the Holy Bible who are ordinary people. हम चाहते हैं कि आपका ध्यान अब उन लोगों के प्रति ले जाए जो बाइबल में हर बहुत साधारण लोग थे. Philippians 3:3 the Bible says. फिलिपी 3:3 में बाइबल बताती है. We should not have confidence in our own flesh. हमें अपने ही शरीर पर भरोसा नहीं रखना चाहिए. Why we should not have confidence in our flesh? क्यों हमें अपने शरीर पर भरोसा नहीं रखना चाहिए? Because sometimes we fail. क्योंकि बहुत बार हम कभी कई बार हम हार जाते हैं. The Bible also says you must not lean to your own understanding. Bible भी बताती है कि अपनी बुद्धि का, अपनी समझ का सहारा ना लेना. It is said in the book of Proverbs 3rd chapter. और ये नीति वचन 3 अध्याय में कहा गया. की स्तुति हो. अभी रेडी? क्या हम तैयार हैं? Hallelujah. Hallelujah. Sorry for the little interruption here. थोड़ी सी गड़बड़ी के लिए हम क्षमा चाहते हैं. It's a technical interruption. ये कोई टेक्निकल तकनीकी प्रॉब्लम है.
But we'll still praise God. लेकिन फिर भी हम परमेश्वर की स्तुति करेंगे. As I was saying, my dear brothers and sisters, जैसे मैं बता रहा था मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, that we have to put our confidence in God. कि हमें अपना भरोसा परमेश्वर पर रखना है. Because the Bible says God is our strength and our shield. क्योंकि बाइबल बताती है कि परमेश्वर हमारा बल और हमारा बचाने वाला है. However, I'm going to be quoting some examples of ordinary people. मैं कुछ ऐसे उदाहरण दूंगा जो कि साधारण लोगों के विषय होगा. And you will find out why they suffered for a long time. और आप देखेंगे कि क्यों वो इतने समय तक उस समस्या में पड़े थे. In John 5:6, the Bible says, you had a man who was crippled for almost 38 long years. यूहन्ना 5 अध्याय उसके 6 पद में आप देखेंगे कि एक व्यक्ति था जो 38 वर्ष से बीमार पड़ा था, वो चल नहीं पा रहा. I'm sure he must have made all his efforts to get healed and start walking again. और मैं विश्वास करता हूं कि उसने हर एक को कोशिश की होगी कि वो फिर से चलने लगे. When I was reading the incident in the Holy Bible. और जब मैं पवित्र बाइबल में इस बात को पढ़ रहा था. Nowhere I found that he had faith in God or confidence in God. कहीं भी मैंने ये नहीं पाया कि उसका विश्वास परमेश्वर पे था या उसका भरोसा परमेश्वर पे था. Amen. Amen. And for 38 long years have gone by. और 38 लंबे वर्ष बीत चुकी थी. The second thing I found was this. और दूसरी बात जो मैंने पाई वो यह थी. There he never encountered even one person who could come and challenge him and say that he's a god. और उसने कोई ऐसे व्यक्ति से भी कभी मुलाकात नहीं हो पाई जो उसे आए और सामने कहे कि परमेश्वर से तुम्हें मिलना चाहिए. The book of 1 John 5th chapter the Bible says God is love. और यूहन्ना पहला यूहन्ना उसके 5वें पद में कहता है कि परमेश्वर प्रेम है. He did not know God is there to love him. उसे पता नहीं था कि परमेश्वर कौन है. परमेश्वर प्रेम है. But I want to tell you people of Ranchi. लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ रांची के लोगों. Even if you're alone and feeling lonely in this world. हो सकता है इस संसार में आप अकेले और अकेलापन महसूस. And not feeling love, there is a God in heaven. हो सकता है आपको प्रेम किया हुआ महसूस नहीं हो रहा है, लेकिन एक परमेश्वर है जो स्वर्ग में है. Who loves you? जो आपको प्रेम करता है. Amen. Amen. And when you know somebody is there to love me, somebody is there to care for me, that is our confidence. और जब आप ये जानते हैं कि आपसे कोई प्रेम करता है, आपका कोई ख्याल करता है, आप उस समय ही भरोसा रखते हैं. The Bible says. बाइबल बताती है. Even if a mother forgets its own child. एक माँ अपने बच्चे को भूल सकती है. I will not forget you. लेकिन मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा. The book of Isaiah says that. यशायाह की किताब में ऐसा कहता है. I will always be with you. मैं हमेशा तुम्हारे साथ. These are words of confidence. ये जो है भरोसे की बात है. In the moments of your trials, I will be with you. आपके परीक्षा के समय मैं तुम्हारे साथ रहूंगा. I will be with you when you're undergoing trials. जब तुम परीक्षा में पड़े रहोगे मैं तुम्हारे साथ रहूंगा. John 16 and the verse 33 the Bible says. यूहन्ना 16 और 33 पद में बाइबल बताता है. I will be with you when you're in your trials. बताती कि मैं तुम्हारे साथ रहूंगा जब तुम अपने मुश्किल घड़ी में. Cheer up people of Ranchi this night. रांची के लोग आनंदित हो जाएं आज. All may leave you. सबको ही आपको छोड़ सकते. There is a God in heaven. एक स्वर्ग में परमेश्वर will never leave you nor forsake. जो आपको कभी नहीं छोड़ेगा, कभी नहीं त्यागेगा. And that was the problem with this man who was suffering for 38 long years. और यही समस्या थी उस व्यक्ति के साथ जो 38 वर्षों से पड़ा हुआ था. The question this evening is. आज की शाम ये सवाल है. Every one of us are aware when we undergoing certain situations and certain challenges in our own lives. हम जब भयंकर परिस्थिति में और समस्या में पड़ते हैं, हम इस बात को जान लेते हैं. The other problem is. दूसरी समस्या है. We try to solve it very intelligently. और हम चाहते हैं कि बड़ी बुद्धिमानी से और समझदारी से हम उस समस्या को ठीक करें. We try to solve it with our own strength. अपने बल से ठीक करना चाहते हैं. And when you fail. और जब आप असफल हो जाते हैं. Your hopes fail you. आपकी आशा टूट जाती है. You lose your faith in life. आप अपने विश्वास को अपने जीवन में खो देते हैं. You lose your faith to live any longer. आप अपने विश्वास को खो देते हैं कि आपको जीना भी है. And that's when man falls into so many kinds of troubles. और वही वो समय होता है जब मनुष्य बहुत सारे समस्या में पड़ जाता है. Cheer up this evening, my dear people of Ranchi. आनंदित हो जाए रांची के लोगों आज. I've come all the way to tell you there is a God in heaven. और मैं इतने दूर से आया हूँ आपको बताने कि स्वर्ग में एक परमेश्वर है. The book of Psalms 14:2 the Bible says. भजन संहिता 14 उसके 2 में बाइबल बताती है. The book of Psalms 121 the Bible says. भजन संहिता 1:21 में बाइबल बताती है. His eyes are upon all men. उनकी दृष्टि हर एक मनुष्य पर है. We have a God who is in heaven who neither slumbers nor sleeps. हमारा स्वर्ग में ऐसा परमेश्वर है जो ना सोता है और ना ऊंघता है. What is he doing from heaven looking at you? वो क्या कर रहा है स्वर्ग में जब आपकी ओर ताक रहा है? There is
only one thought in him. उसमें बस एक ही विचार है. He said, anyone sitting here is trying to seek him and understand him. कि क्या कोई ऐसा है जो यहाँ एक भी व्यक्ति जो उसको देख रहा, उसको ढूंढ रहा, उसको खोज रहा. When I came across this scripture, और जब मैं इस वचन को पढ़ा, I understood the heart of God. मैं समझ गया परमेश्वर का हृदय में क्या. That is trying to check on me. और वो चाह रहा है कि वो मुझे चेक करे. And find out whether I'm seeking him and trying to understand him. और वो ढूंढे कि मैं उसको खोज रहा हूँ या नहीं, समझना चाह रहा हूँ या नहीं. John 17:3, the Bible says. यूहन्ना 17:3 में बाइबल बताता है. You must know God. आपको परमेश्वर को जानना चाहिए. Matthew 11:27, the Bible says. मत्ती 11:27 में बाइबल बताता है. I will reveal God to you. और मैं तुम्हारा परमेश्वर हूँगा. When I'm quoting all these scriptures. जब मैं ये वचन को बता रहा हूँ. You may be wondering of whom am I speaking. आप सोच रहे होंगे कि किसके बारे में मैं बोल रहा हूँ. Who is giving us those confident words? कौन दे रहा है ये भरोसा भरा शब्द? His name is Jesus. उसका नाम है यीशु. My dear brothers and sisters. मेरे प्रिय भाई और बहन. Cheer up this evening. आज की शाम आनंदित. His name is Jesus. उसका नाम है यीशु. Who says I will reveal God to you? जो कहता है कि मैं तुम्हें परमेश्वर को प्रकट करूंगा. Hallelujah. Hallelujah. That was the biggest problem with this man. और ये सबसे बड़ी समस्या थी इस व्यक्ति के साथ. Who lost 38 productive years of his life. जो 38 फलवंत सालों को खो चुका था. This evening. आज की शाम. You need to refuse. आपको मना करना होगा. If your time is being stolen. अगर आपका समय चुराया जा रहा है. Your time is being stolen to be productive. आपका समय चुरा लिया जा रहा है कि आप फलवंत ना हो. My dear brothers and sisters, tonight is a day for you. आज मेरे प्रिय भाई बहन, आज आपका शाम है, आपका दिन है. I do not know what kind of situations you are caught up in. मैं नहीं जानता कि आप किस प्रकार की समस्या में पड़े हैं. No God. परमेश्वर को जाने. Hallelujah. Hallelujah. There is an English song that I sing all this time. एक अंग्रेजी गीत है जो मैं हमेशा गाता हूँ. I know who holds my future, and I know who holds my hand. With God, things just don't happen. Everything by Him is planned. And as I face tomorrow, with His problems large and small, I'll trust the God of miracles, and I give to Him my all. I told the worship team to be here with your instruments. Because any time I can go crazy singing for God. Worship and where is the drummer gone? Worship team, नजदीक में रहें, यहीं पर रहें, क्योंकि हो सकता है कभी भी मुझे लगे और मैं परमेश्वर की आराधना करने लगूं. I know who holds my future, and I know who holds my hand. With God, things just don't happen. Everything by Him is planned. Face tomorrow with his problems large and small. I'll trust the God of miracles and give to him my all. Amen. Amen. Is it not true, my brothers, my sisters? क्या ये सच नहीं है मेरे प्रिय भाई और बहन? 38 years have gone by. 38 साल बीत गए. Productive years are gone by. 38 साल चले गए. I want to tell you, my brothers and sisters. मैं आपको बताना चाहता हूँ. There is a purpose in the heart of God. परमेश्वर के हृदय में एक उद्देश्य. For every one of you that is sitting here. हर एक लोग जो यहाँ बैठे हैं उनके लिए. And it is important for you to know what that purpose is. और ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप उस उद्देश्य को जानें. You come to know that purpose only when you come to know God. जब आप जानेंगे कि परमेश्वर कौन है, आप जान जाएंगे वो उद्देश्य क्या है. There is a purpose in the heart of God for everyone, the Bible says. परमेश्वर के हृदय में एक उद्देश्य हर एक लोगों के लिए बाइबल. But the point is, लेकिन ये बात बिंदु. The first step is for you to take today to seek God and understand Him. जो पहला कदम आपको उठाना है कि आप परमेश्वर को ढूंढें और उसको समझें. Because we are so wedged in our own situations. क्योंकि हम अपने परिस्थितियों में इतने पड़े हुए हैं. Trying to adjust and trying to you know put ourselves in it. अपने आप को एडजस्ट करें और किसी तरह से उसमें पड़े रह जा रहे हैं. And we don't give time. और हम समय नहीं दे रहे. The Bible says for God nothing is impossible. बाइबल बताती है परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है. Mark 9:23 the Bible says. मरकुस 9:23 में बाइबल बताती है. Nothing is impossible for those who believe. जो विश्वास करते हैं उनके लिए कुछ भी असंभव नहीं. 38 years have gone by, he has never believed God that God could do something for him. He never even believed that God is his creator. 38 साल चले गए और उसने परमेश्वर पे विश्वास नहीं किया, जाना नहीं जो उसको बनाने वाला है. This evening. आज की शाम में. Sit it down in your spirit that God is your creator. अपने आत्मा में जाने कि परमेश्वर आपका रचयिता है. The book of Isaiah 49:16 the Bible says. यशाया 49 और उसके 16 में बाइबल बताती है. With my own hands I created you in your
mother's womb. मेरे अपने हाथों से मैंने तुम्हें रचा है तुम्हारे माता के गर्भ. The book of Jeremiah, first chapter. यरमिया के पहले अध्याय में. And verses 5th and onwards also says, when you were in your mother's womb, I knew you. पांचवें पद में कहता है कि जब तुम अपने माता के गर्भ में थे, मैं तुम्हें जानता था. Be of good cheer this evening. आज की शाम आनंदित हो जाए. God has created you in His own image. परमेश्वर ने आपको अपनी समानता में बनाया. Let me tell you, people of God, you have the ability to know God. परमेश्वर के लोगों, मैं आपको बता दूं कि आपके पास योग्यता है कि आप परमेश्वर को जानें. You have the intelligence within you because God has put it in you that you can know God. आप में वो समझ है, परमेश्वर ने आपके भीतर में ऐसी बात डाली है कि आप जान पाए. But question this evening is, do you want to know God? लेकिन सवाल ये है आज की शाम कि आप परमेश्वर को जान. Amen. Amen. Check. Hallelujah. Hallelujah. I will keep continuing to preach God's word no matter what interruptions come. मैं परमेश्वर का वचन बांटता रहूंगा, कुछ भी परेशानी, कुछ भी रुकावट क्यों ना आ जाए. Just bear with me, my brother, my sister. मेरे साथ हो लीजिए मेरे प्यारे भाई बहन. Leave this place only after we close it in prayer. इस स्थान को तभी छोड़े जब हम अंतिम प्रार्थना करें. Only then. उसके बाद ही. What you hear and receive. जो कुछ आप सुनते और ग्रहण करते. Will begin to activate in your life. आपके जीवन में वो सुनिश्चित और सुकर्म हो जाएगा. Let's not be worried about interruptions. I am in रुकावटों के बारे में ना सोचें. So we are talking about this man. हम इस व्यक्ति के बारे में बात. And we are talking about situations in our own life. और हम बात करें अपने जीवन में परिस्थितियों के बारे में. And I want you to carefully observe where you can position yourself. मैं चाहता हूं कि आप इस बात को अच्छे से ध्यान दें और अपने जीवन में अपने आप के लिए स्थान को रखें. And could be that could be an answer for every one of you. और मैं कहता हूं कि हो सकता है कि ये उत्तर हो आप सब लोगों के. And when you read the incident in the Holy Bible. और जब आप इन बातों को बाइबल में पढ़ते हैं. Let me tell you, folks, these are true incidents. मैं आपको बता दूं प्रियो कि ये सच्ची घटना. Everything that you read in the Bible are true incidents. हर एक वो बात जो आप बाइबल में पढ़ते हैं वो सच्ची घटना. Finally, one day came in his life. एक दिन आया अंततः उसके जीवन में. After 38 years. And I believe for every one of you, today is the day. और मैं विश्वास करता हूँ सब लोगों के लिए आज वो दिन. For a good news in your life. आपके जीवन में एक अच्छे सुसमाचार का दिन. The man Jesus that we're talking about. जो व्यक्ति है यीशु मसीह उसके बारे में हम. This man Jesus is God in the flesh, as the Bible says in 1 John, 1st chapter and the 14th verse. और ये जो व्यक्ति है जिसको हम कहते हैं यीशु मसीह, वो शरीर में तो है लेकिन वो परमेश्वर है, ऐसा बाइबल बताता है. The Creator God becomes flesh, whose name is Jesus. और जो रचने वाला परमेश्वर है वो मनुष्य बन जाता है और उसका नाम है यीशु. Finally, one day he was walking towards him. और एक दिन अंततः वो उसकी ओर चला जा रहा है. To change his mindset, change his situation. कि वो उसकी परिस्थिति को बदल दे, उसकी समस्या को बदल दे. The situation has robbed his attention for 38 years, and for that reason, his eyes never lifted up to God. और 38 सालों तक उस परिस्थिति ने उसकी आंखों को बंद रखा था, उसके ध्यान को खींच रखा था कि वो परमेश्वर को ना देखे. That is some of the folly that you and I do, my brother, my sister. और यही वो बेवकूफी है जो हम और आप कर बैठते हैं. And sometimes we blame others for those situations. और कभी-कभी हम उन चीजों के लिए, उन परिस्थितियों के लिए बड़बड़ाते हैं. But there is a day that will come in your life. लेकिन एक दिन है आपके जीवन में जो आएगा. God will give every man and woman an opportunity. कि हर परमेश्वर हर एक व्यक्ति को, हर एक व्यक्ति को मौका देगा. God will reveal himself to you. परमेश्वर अपने आप को प्रकट करेगा आपके लिए. For a woman, God will open your spiritual eyes and your spiritual understanding. एक समय के लिए परमेश्वर आपकी आत्मिक समझ को, आत्मिक आंखों को. For every one of you that is sitting, the opportunity is now. और हर एक लोग जो यहाँ बैठे हैं वो आज है, वो आज है. And for every one of you sitting here, the opportunity is now. और हर एक लोग जो यहाँ बैठे हैं वो दिन, वो समय अभी है. Amen. Amen. The only difference between him and y'all is. और जो इकलौता फर्क है उस व्यक्ति में और हम में. That Jesus came to him, but you have come to this prayer meeting. और यीशु मसीह उस व्यक्ति के पास गया लेकिन आप इस सभा में आए हैं. Hallelujah. Hallelujah. When Jesus came to him. जब यीशु उसके पास आया. When you have chosen to come to him. और जब आपने चुना है कि आप उसके पास आए. Everything has to change. सब कुछ बदलना है. Everything has to change the way he thinks. हर एक चीज बदलना है जैसा आप सोचते हैं. Everything begins to change the way he thinks. हर एक चीज बदलने लगता है जैसा वो सोचता है. But the question this evening is, do you want to accept that change? लेकिन आज की शाम सवाल यह है कि क्या आप उस बदलाव को ग्रहण करेंगे? Jesus standing before that helpless man
man was asking him a question, and he asked him a very simple question. Do you want to get well? In other words, Jesus was asking, do you want your situations to change? Do you want your mind to change? Do you want to come out of this situation that you have been languishing for 38 long years? This is the same question I'm putting before the people of Ranchi who may be in a similar situation where we know God in your life. और यीशु मसीह उस व्यक्ति के पास आता है, उससे सवाल करते कि क्या तुम इस परिस्थिति में बड़े रहना चाहते हो, क्या तुम चंगे हो जाना चाहते हो। ये पूछना चाह रहा था कि क्या वो 38 साल जो पड़ा था वो उससे अब निकलने को तैयार है। आज रांची आपसे सवाल करता है परमेश्वर, क्या तुम उस परिस्थिति से निकलने को तैयार हो। आमेन। आर यू लिसनिंग टू मी? क्या मुझे सुन रहे हैं? आई लाइक अ रिस्पोंसिव क्राउड माय ब्रदर माय सिस्टर। मुझे ऐसी भीड़ पसंद है जो मुझे उत्तर दे। God also likes a responsive crowd. परमेश्वर भी ऐसे भीड़ से प्रसन्न होता है। Jesus was also expecting a response from him when he asked the question. और यीशु मसीह ने जब उससे ये सवाल किया, वो उम्मीद कर रहा था कि वो व्यक्ति उत्तर दे। And for that moment, the question was very apt because of his situation that God was seeing. और उस समय भी जब परमेश्वर उसके पास गया, वो चाह रहा था कि जिस परिस्थिति में वो पड़ा था, परमेश्वर देख रहा था। Amen. Amen. And today also, the eye of the Lord is on you and on your situation. And I ask you the same question: Are you prepared in your mind? Are you prepared in yourself to change your situation or come out of your situation, my brother, my sister? और आज भी परमेश्वर की आंखें आपकी ओर लगी हुई हैं, और मैं आपसे सवाल करता हूँ कि क्या आप अपने सोच को बदलने को तैयार हैं? क्या आप अपनी परिस्थिति से बाहर निकलने के लिए तैयार हैं? Hallelujah. Do you know what his response was? आप जानते हैं उसका उत्तर क्या था? For 38 long years, 38 लंबे सालों से, he's still looking at somebody and trying to blame somebody indirectly. There is nobody to help me. वो बैठा-बैठा कहता है कि इतने लंबे समय से मैं बैठा हुआ हूँ, और अभी भी जब उसे सवाल किया गया तो वो बहाने बना रहा है और दूसरों पे दोष लगा रहा है कि कोई मेरी सहायता करने वाला नहीं। There is nobody looking at me. कोई मुझे नहीं देख रहा है। There is nobody concerned about me. कोई मेरी चिंता नहीं कर रहा। There is no neighbor, no relative who is concerned about me. कोई पड़ोसी नहीं है, कोई रिश्तेदार नहीं है जो मेरी चिंता करे। Everybody has left me. सबने मुझे छोड़ दिया है। Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु। My brother, my sister, the good news this evening is मेरे भाई, मेरी बहन, आज की सामग्री। That is the whole reason why God put this thought in that woman of God, Sister Rajmani, about these 2 days of meeting to let the people of Ranchi know that there is a God who cares for you. और इसने परमेश्वर ने इन बातों को सोचा और जाना, और बहन राजमणि के मन में इस बात को डाला है कि रांची के लोगों के लिए परमेश्वर चिंता करता है। These 2 days are days where you have to educate yourself. ये दो दिन है जब आपको अपने स्थान पे आना है, आपको ले लेना है। Hallelujah. Do you want to get well? क्या आप ठीक होना चाहते हैं? Do you want to change your situation? क्या आप अपनी परिस्थिति को बदलना चाहते हैं? Do you want your mind to change? चाहते हैं कि आपका मन बदल जाए? Do you want your heart to change? आपका हृदय बदलना चाहते हैं? The Bible says only God can change your heart. बाइबल बताती है सिर्फ परमेश्वर आपके हृदय को बदल सकता है। And the Bible also says और बाइबल ये भी बताती है, when you're too arrogant, जब आप बहुत क्रोधित होते हैं, you follow your own understanding, अपने ही समझ का सहारा लेते हैं, the Bible says, Bible बताती है, you are darkened within yourself, आप अपने भीतर में अंधकारमय हो, you see the truth but you don't want to accept it, आप सत्य को देखते तो हैं पर उसे ग्रहण नहीं, you hear the real things but you don't want to accept it, आप सच्ची बातों को सुनना तो चाहते पर ग्रहण नहीं करना, there is a problem somewhere within you, कुछ गड़बड़ी है आपके अंदर। That was the problem that Jesus was looking at this man. और वही वो समस्या थी जो उस व्यक्ति के भीतर यीशु देख रहे थे। There is nobody to help me. कि कोई मेरी सहायता करने वाला नहीं। Hallelujah. Hallelujah. But I want to give you good news this evening. लेकिन आज की शाम एक अच्छी समाचार मैं देना चाहता हूँ। The Book of Acts 2:21 and 22, the Bible says. प्रेरितों के काम दूसरा अध्याय 21 में बाइबल बताता है। All those who looked up to him and called his name, they were saved. हर एक जिन्होंने उसको पुकार और उसकी ओर अपनी दृष्टि की, वो बचाए गए। Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. This man was looking at the face of Jesus, but did not know that he was the Savior. Did not know that he was a Creator in man. He did not have any idea because nobody had the idea. Nobody gave him an idea. Nobody spoke to him. I am here to tell you, my dear brothers and sisters, as a believer in the Lord who has put his trust upon Jesus Christ, I am here to tell you that He is here to understand you. और वो व्यक्ति यीशु मसीह के चेहरे को देख तो रहा था, लेकिन वो उसे पहचानता नहीं था कि वो परमेश्वर है, वो रचयिता है, वो ठीक कर सकता है। किसी ने उसे उसकी पहचान नहीं बताई थी,
लेकिन मेरे प्रिय मेरे भाई बहन आज मैं यहाँ हूँ और मैं आपको एक विश्वासी होने के नाते बताता हूँ कि वो परमेश्वर है वही है आपके लिए And as I'm revealing his identity to every one of you, और उसकी पहचान जब मैं आपके सामने खोल रहा हूँ Today when you receive him, जब आज आप उसे ग्रहण करते When I say receive him, मैं कहता हूँ कि उसे ग्रहण करें Ask him first to change your situation and your mindset. पहले आप उससे मांगे कि आपकी परिस्थिति को बदले Ask him to change your life. आपके जीवन को बदले And find out whether he's real or not. और ढूंढे कि क्या वो सच्चा है या नहीं I remember. मुझे याद है 22 years I was carrying sickness on this body, in this body. 22 साल तक मैं अपने शरीर में बीमारी को लेकर चल रहा था। Childhood. मैं अपने बचपन से। And the doctor said you're going to die. और डॉक्टर ने कहा कि तुम मरने वाले हो। The disease that you carry in your body is a slow death. और जो तुम्हारे शरीर में बीमारी है वो धीरे धीरे तुम्हें मृत्यु की ओर ले जाएगी। और इन सारे सालों में मेरे दिमाग में बस एक ही बात थी कि मैं मरने वाला Because I did not know John 5:24, the Bible says, क्योंकि मैं नहीं जानता था कि यूहन्ना 5:24 में बाइबल कहता है Jesus will enable you to cross from death into life. कि यीशु मसीह तुम्हें ये सहायता करेगा ऐसा स्थान देगा कि तुम मृत्यु को भी पार कर लो I never read the scripture. मैंने कभी भी वचन नहीं पढ़ा था My dear brothers and sisters, मेरे प्रिय भाई और बहन, what do you know about Jesus? क्या आप जानते हैं यीशु के बारे में? When you look at the cross, जब आप क्रूस को देखते हैं, many of the people only know that he died on the cross. बहुत सारे लोग बस इतना ही जानते हैं कि वो क्रूस पे मर गए। But I come here to give you good news. लेकिन मैं आपको अच्छा समाचार देने आया हूँ। That after the third day hanging on the same cross, और उसी क्रूस पर तीन दिन लटके रहने के बाद, there were people who buried him. ऐसे लोग थे जो उसको दफना दिए But no man could resurrect him. लेकिन किसी भी व्यक्ति उसे पुनरुत्थित नहीं कर पाए The Bible says, Bible बताती है, death could not hold him. मृत्यु उसे पकड़ नहीं रख सका Jesus says, यीशु कहते हैं, I laid down my life, I can take it back on my own. मैंने अपना जीवन खुद त्यागा मैंने अपना जीवन खुद ले लिया death could not hold him. मृत्यु उसको जकड़ नहीं पाया The Bible says, Bible बताती है, The wages of sin is death. जो पाप की मजदूरी है वो मृत्यु है Amen. Amen. That's why when you look at people dying, Your heart is moved. और इसलिए जब आप लोगों को मरते हुए देखते हैं आपका हृदय हिल जाता है Jesus' heart also moves. God's heart also moves when people die. यीशु मसीह का हृदय परमेश्वर का हृदय भी हिल जाता है दुखद हो जाता है जब लोग मरते हैं But there is a difference between the move of God's spirit and your own spirit. लेकिन ये जो हमारे हृदय में हलचल होती है उसमें फर्क है हमारे हृदय की और परमेश्वर के हृदय में जो हलचल The Bible says, Bible बताती है Jesus' heart is moved when people die without his knowledge. यीशु मसीह का हृदय इसलिए दुखित है क्योंकि लोग मर रहे हैं उसके ज्ञान के बिना होसिया 4:6 द बाइबल सेज होसे के 4 में बाइबल माय पीपल आर डाइंग मेरे लोग मर रहे हैं विदाउट माय नॉलेज मेरे ज्ञान के अधीन माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स दैट इज द डिफरेंस बिटवीन योर इमोशन एंड हिज इमोशन मेरे प्रिय भाई बहन यही वो फर्क है हमारे सद्भावना में और उनकी भावना We see people dying. वो देख हम देख रहे हैं लोग मर रहे हैं And our emotions are moved and we say so sorry. हमारी भावना ऐसी होती है कि हम बहुत दुखी हैं Even God sees people dying. परमेश्वर भी देखता है लोग मर रहे हैं Because they don't have knowledge. इनके पास ज्ञान नहीं है My dear brothers and sisters. मेरे प्रिय भाई बहन Because of sin. पाप के कारण We will all die. हम सब मरे This body dies. ये शरीर मरेगा But I'm here to tell you good news. लेकिन मैं आपको सुसमाचार बताता हूँ Jesus came to that man to tell him. यीशु उस व्यक्ति के पास आया बताने को You're not going to die because of this sickness. तुम मरने नहीं जा रहे हो इस बीमारी के कारण You're going to live. तुम जीने जा रहे हो That is what he was trying to tell him. और उसका शरीर उसे बता रहा Do you want to get well? और उससे पूछता है क्या तुम ठीक होना चाहते हो Ranchi, do you want to get well? Ranchi, क्या आप ठीक होना चाहते हैं Hallelujah. Hallelujah. Any sickness on your body tonight? कोई भी बीमारी Any situation on your body, in your life tonight. आपके जीवन की कोई भी परिस्थिति. It's not to defeat you. आपको हरा नहीं पाएंगे. But it has brought you to Him. वो आपको यीशु के पास लेकर आएगा. Because Jesus wants to reveal to you. क्योंकि यीशु आपके पास प्रकट होगा. That He in you will defeat. क्योंकि जो यीशु आपके भीतर होगा वो उसको हरा देगा. What you could not defeat all these years. जो इतने सालों में आप नहीं हरा पाए. That is what Jesus was trying to tell this crippled man. और यही वो व्यक्ति को परमेश्वर यीशु मसीह समझाना चाहता है. Today I am going to reveal to you who I am. मैं तुम्हें प्रकट करने जा रहा हूँ कि मैं कौन हूँ. Do you want to get well? क्या तुम ठीक होना चाहते हो? Today Jesus wants to reveal to you. आज यीशु मसीह आपको प्रकट करना चाहता है। Who he really is? कि वो सच्चे में कौन है? My dear brothers and sisters, मेरे प्रिय भाई बहन, get ready. तैयार हो जाओ। Because your situations are going to change. आपकी परिस्थितियाँ बदलने जा रही हैं। Your thoughts are going to change. आपके विचार बदलने जा रहे हैं। Minds are going to be transformed. आपका मन परिवर्तित होने वाला है। Your life is going to be transformed. आपका जीवन परिवर्तित होने वाला है। At the moment that man said, और जैसे उस व्यक्ति ने कहा, I don't have anybody to help me.
पास कोई नहीं जो मेरी सहायता करे. What did Jesus tell him? यीशु ने क्या कहा उसे? Rise up. उठ जा. I'm here to help you. मैं हूँ यहाँ तेरी सहायता करने को. Hallelujah. The moment he said the first word. और जैसे ही उस पहले शब्द को उसने कहा. And I'm telling you, people of God. मैं कह रहा हूँ परमेश्वर के लोगों. The moment I'm telling you, I'm testing you, I'm certifying. Jesus is telling you to rise up. जिस घड़ी मैं आपसे ये कह रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको ये प्रूव कर दे रहा हूँ कि परमेश्वर आपसे कह रहा हूँ, उठ खड़े हो जाओ. Receive it. उसको ग्रहण कर लीजिए. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says. Bible बताती है. He rose up from his situation. वो अपने परिस्थिति से खड़ा हो गया. And began to praise God. और परमेश्वर की स्तुति करने लगा. Come on. Where is the drummer gone? I don't know why is he. He's there. Hallelujah. Come on, play. G. Come on. सामर्थ्य है अद्भुत सामर्थ्य है यीशु के लहू में सामर्थ्य है अद्भुत सामर्थ्य है यीशु के लहू में है सामर्थ्य है अद्भुत सामर्थ्य है यीशु के लहू में सामर्थ्य है अद्भुत सामर्थ्य है यीशु के लहू में है. हालेलुया. There is a warning that Jesus gave to this man. एक चेतावनी है जो यीशु ने इस व्यक्ति को दिया. Gave this man. और वो क्या चेतावनी थी जो इस व्यक्ति को? The Lord warned him and he said. परमेश्वर ने उसे चेतावनी दी और कहा. In John 5. यूहन्ना 5. You read from the 12th verse. 12 पद से पढ़. He said, "Don't continue your life in sin anymore." उससे कहा कि अपने जीवन को पाप में और व्यतीत मत करो. Sin separates you from God. पाप आपको परमेश्वर से अलग करता है. God cannot come close to you. परमेश्वर आपके नजदीक नहीं आ सकता. If you continue in sin. अगर आप पाप में बने रहें. When I say continue in sin simply means. मैं जब कहता हूँ कि पाप में बने रहना इसका मतलब है. You are ignoring him purposely. आप जान बूझ कर उसको आप अपने ध्यान से अलग कर रहे हैं. There is one thing that you need to carefully obey this evening. आज की शाम एक बात आपको ध्यान में रखना है. Don't ignore God. परमेश्वर को कभी दरकिनार मत कीजिए. Purposely. जान बूझ कर. That is the warning he gave this man. और यही चेतावनी उसने इस व्यक्ति को दी. The book of Psalms 118 and the verse 9, the Bible says. भजन संहिता 118 और 9वें पद में बाइबल बताती है. It is better to put confidence in God. ये बेहतर होगा कि हम अपने भरोसे को परमेश्वर पे रखें. And from this day onwards, और आज के दिन के बाद, put your confidence in your own strength. अपने बल पर अपना भरोसा ना रखें. It is better that you put your confidence in God. ये बेहतर होगा कि आप अपना भरोसा परमेश्वर पे रखें. Amen. Amen. The book of Hebrews 13:6, the Bible says. इब्रानी 13 उसका 6 बताता है. And from this day onwards. और आज के बाद. And from that day onwards, this man. और उस दिन के बाद ये व्यक्ति. As he began to praise God. जैसे वो परमेश्वर की स्तुति करने लगा. He was actually telling. वो ये बता रहा था. Himself and others. अपने आप को और लोगों को. That Lord is my helper. कि प्रभु मेरा सहायक. What can man do to me? परमेश्वर लोग मेरा क्या बिगाड़ सकते हैं? That is what Hebrews 13:6, the Bible says. और यही बात इब्रानी 13:6 कहती है. Confidently have to say, the Lord is my helper. हमें बिल्कुल भरोसे के साथ कहना है कि परमेश्वर मेरा सहायक. We are all living in this society. हम इस सभा में इस स्थान में रहते हैं. We are living among people of different faiths. हम अलग-अलग विश्वास के लोगों के बीच में. Follow different cultures and traditions. वो अलग-अलग बातों पे विश्वास करते हैं. But we need to identify ourselves as different. लेकिन हमें पहचानना है कि हम बिल्कुल भिन्न हैं. As people who put our confidence in God. वैसे लोग हैं जो अपना भरोसा परमेश्वर पे रखते हैं. The book of 1 John 3:21, the Bible says. योहन्ना 3:21 में बाइबल बताती है. Why should you put your confidence in God? क्यों आपको अपना भरोसा परमेश्वर में रखना है? Because it aids good conscience. क्योंकि ये आपको एक अच्छा विवेक देता है. Conscience is your own spirit. विवेक आपका अपना आत्मा है. You begin to have good conscience, a good spirit. आपके भीतर एक अच्छा विवेक, एक अच्छी आत्मा होती है. Hallelujah. Hallelujah. Don't you want to be identified as a person who has a good spirit? क्या आप नहीं चाहते कि आप ऐसे व्यक्ति के नाम से पहचाने जाए जिसके पास अच्छी आत्मा है? Because the Bible says. क्योंकि बाइबल बताती है. It is required from every believer of God. ये बहुत जरूरी है हर एक विश्वासियों के लिए. That you do good deeds before people. कि आप लोगों के सामने भले काम करें. Matthew 5:16 verses and onwards. अब मत्ती 5:16 के आगे कहता है. Good deeds and good words. भले काम और भले शब्द. It will bring praise to your God in heaven.
वो परमेश्वर जो स्वर्ग में उसके नाम को स्तुति लेकर In other words, why is God asking you to praise? परमेश्वर क्यों कह रहा है आपको स्तुति करने के Why is God asking you to put your confidence in Him? क्यों वो आपसे कह रहा है कि उस पे भरोसा रखें? Why is the Bible saying that you must have a good spirit? क्यों बाइबल बता रही है कि आपके पास अच्छी आत्मा होनी चाहिए? Because it will differentiate you by the people who are in this world. क्योंकि वो बातें आपको अलग करेगी उन लोगों से जो इस संसार में No doubt you are in the world. कोई शक नहीं कि आप इस संसार में हैं। But being in the world, you can also be looked at differently. लेकिन इस संसार में होने के बाद भी आप बिल्कुल अलग दिखते हैं। Jesus Christ also was born in this world. और यीशु मसीह भी इस संसार में जन्म लिया। In other words, God took His birth in this world. और दूसरे शब्दों में कहें कि वो भी इस पृथ्वी पे जन्मा। Among a sinful generation. पाप से भरे वंश में। The Bible says. बाइबल कहती है। He knew no sin. वो किसी भी पाप को नहीं जानता। In other words, दूसरे शब्दों में, he saw sin but he never practiced sin. उसने पाप देखा लेकिन उसने पाप किया नहीं। But yet people said he's a sinner. लेकिन लोग फिर भी कह रहे थे कि वो एक पापी। He's a friend of the sinner. और वो पापियों का दोस्त है। Yes, we are also friends of the sinner. हाँ, हम भी पापियों के मित्र हैं। We also commit sin. हम भी पाप करते हैं। In our body, in our thoughts. अपने शरीर में, अपने विचार। But from today, when you decide. लेकिन आज जब आप निर्णय लेते हैं। When you decide to praise God. आप निर्णय लेते हैं कि परमेश्वर की स्तुति करें। God will show distinctly, approve or display His power over your situation. परमेश्वर आपको बिल्कुल भिन्न रूप से आपकी परिस्थिति में दिखाई देगा। And it is required. और ये बहुत जरूरी है। From today, you aid a good conscience. कि आज से आपके पास अच्छा विवेक हो। Maintain a good spirit. एक अच्छा आत्मा। Begin to show yourself different. अपने आप को अलग दिखाने लगे। That is the test. और वो एक परीक्षा है। That God has transformed you. जो परमेश्वर ने आपको परिवर्तित किया है। Hallelujah. Hallelujah. When people begin to identify who you are. तो लोग शुरू कर देंगे देखना कि आप कौन है वास्तव में। What kind of a person you are? किस तरह के व्यक्ति आप हैं? What kind of a character you possess? कैसा चरित्र है आपका? Your behavior is going to speak for you. आपका चाल चलन आपके लिए बोलने वाला है। More so it is going to speak for God. वो परमेश्वर के लिए बोलने वाला है। Hallelujah. Hallelujah. Romans 10:11 the Bible says. रोमी 10:11 में बाइबल बताती है। Those who trust in God, they shall never be put to shame. जो लोग अपना भरोसा परमेश्वर पे रखते हैं वो कभी लज्जित नहीं होंगे। Psalms 34:5 the Bible says. भजन संहिता 34:5 कहता है। Your face will reflect the glory of God. जो हमारा शरीर हमारा जो चेहरा है वो परमेश्वर की महिमा को Your face will look radiant. आपका जो चेहरा है वो बिल्कुल चमकदार दिखेगा। You will never know what's happening. आपको नहीं पता रहेगा कि वो क्या है। What God is doing in you and through you. परमेश्वर क्या कर रहा है आपके अंदर और आपके द्वारा। Your face will look very confident. आपका जो चेहरा होगा वो बिल्कुल भरोसेमंद। Hallelujah. Hallelujah. My brother, my sister. मेरे भाई, मेरे बहन। You are fortunate that you are here this evening. आप बहुत भाग्यशाली कि यहाँ आप शामिल हैं। That you have brought yourself before the living God. कि आप अपने आप को लेकर आए हैं जीवित परमेश्वर के सामने। लेकिन ये व्यक्ति, who had no options, जिसके पास कोई विकल्प नहीं, lost options and opportunity, जिसने सारे विकल्प, सारे अवसर खो दिए। After 38 years, he got an opportunity. 38 साल के बाद इसे मौका मिला। Because Jesus came to him. क्योंकि यीशु उसके पास आए। Praise God for every one of you this evening. परमेश्वर की स्तुति करें अपने लिए और हर एक लोगों के लिए आज। I know you have come to this prayer meeting. मैं जानता हूं कि आप इस प्रार्थना सभा में आए। But you have come to God. लेकिन आप परमेश्वर के पास आए। Hallelujah. Hallelujah. My dear brothers and sisters. मेरे प्यारे भाई और बहन। This evening I want to let you know. आज की शाम मैं आपको बताना चाहता हूं। That this man who went praising God. कि ये जो व्यक्ति था जो परमेश्वर की स्तुति करता हुआ गया। Everybody begin to understand. सारे लोग समझने लगे। That it is the same man. ये वही व्यक्ति है। It is the same man. ये वही व्यक्ति है। Who lived helpless all these years. जो असहाय रूप से पड़ा हुआ था इतने सालों से। When he went into the in midst of those people. और जब वो इन लोगों के बीच में गया। The very very people that he knew. ऐसे लोगों के बीच जिनको वो जानता था। When he went back into his own society, वो अपने पुराने जगह पे जब गया। It was a testimony for all of them. वो एक गवाही बन गई हर एक। You know what that is? आप जानते हैं वो क्या है? That is, we are helpless. कि हम असहाय हैं। We were helpless to help him. हम असहाय थे कि हम उसकी सहायता करें। He may be your neighbor, he may be your relative. हो सकता है वो आपका पड़ोसी हो, आपका रिश्तेदार हो। But when he went praising God, लेकिन जब वो परमेश्वर की स्तुति करता गया, amidst the same people who he was desiring help. वही लोगों के बीच में जो वो चाह रहा था उनकी मदद करें। वो उम्मीद कर रहा था कि उसकी सहायता करें। उसके रिश्तेदार, उसके कलीग, उसकी सहायता करें। 38 years went by. 38 साल बीत गए। They only saw his situation but could not help. सिर्फ उसके परिस्थिति को देखे लेकिन मदद नहीं कर पाए। What did Jesus do? लेकिन यीशु ने क्या किया? It was not too late. वो बहुत देर नहीं हुआ था। Back to his own people. वो गया अपने लोगों के बीच में। To his own people. अपने लोगों के बीच में।
You know what happened? आपको पता है क्या हुआ? They began to have hope. उन सब लोगों के पास आशा रहना शुरू हुआ. They all had questions to ask. हर एक के पास सवाल थे पूछने के. They all might have come to him. हर एक लोग उसके पास आए होंगे. How did this happen? कैसे हो गया ये? Tell us, how did this happen? हमें बताओ ये कैसे हो गया? This is actually what is going to happen through you. और यही है वास्तविक रूप से जो आपके द्वारा होने वाला है. The same people whom you trusted might have failed you. जिन लोगों पर आपने भरोसा किया था वो आपको निराश कर दिया. That's why he had a question, there is no one to help. और इसलिए उसके पास सवाल था कि कोई उसकी मदद नहीं कर सकता. I'm going to tell you this evening. लेकिन मैं आज की शाम आपको बता रहा हूं. Every one of you are going to be helpers. और आप में से हर एक लोग दूसरों के सहायक होंगे. You will be the one who will raise hopes on those people. वो ऐसे लोग होंगे आप जो दूसरे के जीवन में आशा को लेकर आएंगे. Those people will be guides to them. आप वो लोग होंगे जो उनके लिए अगुवाई करेंगे. But it will only happen when you go back to them. और ये सिर्फ तब होगा जब आप उनके पास वापस अपने बदले हुए जीवन a life committed to God. अपने जीवन को प्रभु में समर्पित When you stand before them and say, I know who is God. जब आप उनके सामने खड़े और कहे मुझे पता है परमेश्वर कौन है. Is there somebody this evening? क्या कोई यहाँ है आज की शाम? Who wants to make this decision? कोई इस निर्णय को ले ले. You can come in the front. वो सामने आ सकते हैं. I'm giving you an opportunity this evening. मैं आपको एक अवसर दे रहा हूँ आज की शाम. My message is over. मेरा संदेश खत्म हुआ। But I leave the opportunity for every one of you. लेकिन मैं अवसर देता हूँ आप सबको। If you want God to come in your life. अगर आप चाहते हैं कि परमेश्वर आपके जीवन में आ जाए। You want to see the same transformation that happened in this man who was crippled for 38 years. और आप भी अगर ऐसे परिवर्तन को देखना चाहते हैं जो उस व्यक्ति में दिखा जो 38 साल से पड़ा। If you believe what I'm preaching tonight. अगर आप विश्वास करते हैं मैं आज जो प्रचार कर रहा हूं। About your creator and my creator. अपने रचयिता और आपके रचयिता के बारे में। You can leave your chair and come in the front. अपने कुर्सी को छोड़कर सामने आ जाओ। As a proof. एक प्रूफ के नाते। That I will go back. बाइबल पीछे जाए लीव योर प्लेस एंड कम इन द फ्रंट जो लोग पीछे हैं वो भी आ सकते हैं कम ऑन वर्शिप गॉड अपने स्थान को छोड़े और दिस इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर एवरीवन ऑफ यू ये हर एक के लिए अवसर है टुडे इज अ नाइट फॉर यू एंड मी आज का आज की शाम आपका और हमारा है डिक्लेयर टू योरसेल्फ अपने आप को घोषणा करें ओ गॉड आई वांट माय लाइफ टू चेंज प्रभु मैं चाहता हूं कि मेरा जीवन बदल जाए इट इज नॉट चेंज आई वांट माय लाइफ टू बी ट्रांसफॉर्मड ये बदला नहीं है प्रभु मैं चाहता हूं कि ये बदल जाए परिवर्तित हो जाए डोंट फील अशेम्ड ऑफ योर ओन सेल्फ अपने आप से मत शर्माएं Don't feel ashamed about the situation that you were in. अपने परिस्थितियों को देखकर अपना शर्मा. The crippled man's situation was known to every one of them. वो लंगड़ा व्यक्ति जो था वो दूसरों के लिए शर्म का कारण था. Everybody must have said that he's a lame man, handicapped man. सबको उसे देखकर कह रहे होंगे कि वो विकलांग है. He's an invalid man. वो बिल्कुल invalid है कोई काम करे. How can help come from this man? वो इस व्यक्ति के सामने सहायता कैसे आ? Everybody must have remarked in this manner. और हर एक लोगों ने इस तरह से उसके लिए कहा होगा. Find out truly this evening how much help have you been to somebody? और आज की शाम आप सोचे कि आप कितने मदद के योग्य हो पाए हैं दूसरों को? How many people you might have helped? आपने कितने लोगों की सहायता की होगी? Was your heart moved with compassion? कितने लोगों का हृदय दया से भर गया? Or you just been telling to yourself, I feel sorry for the person. या फिर सिर्फ आपने ये कहा कि मुझे उसके लिए बुरा लगा। But tonight you have a reason to tell my brother, my sister. लेकिन आज की शाम आपके पास एक कारण है भाई। All these years you might have felt sorry for the people who are in situations. इतने सालों तक आपको बस अफसोस हुआ होगा लोगों। But tonight, लेकिन आज, you can say boldly, affirming. आज अपने आप में भरोसा करके ये कह सकते हैं। After you give your life to God, परमेश्वर को अपना जीवन देने के बाद, there is a God. वहाँ एक परमेश्वर है। Who can change your situation? जो आपकी परिस्थिति को बदल सकता है। My dear brothers and sisters. मेरे प्रिय भाई बहन, you are the hope for God. आप परमेश्वर के लिए एक आशा हैं. And God trusts you this evening. परमेश्वर आप पे भरोसा रखता है आज की शाम. Don't feel ashamed of your situation. अपने परिस्थिति से ना शर्माएं. Even if people have remarked and mocked you. अगर लोगों ने आपका मजाक उड़ाया. They have judged you. आपका आपके लिए निर्णय ले लिया. They did the right thing. आपके लिए सही नहीं किया. But you never liked it. लेकिन आपने अपना जीवन They spoke the right thing about you. उन्होंने आपके लिए सही बात को But you never liked it. लेकिन आपको पसंद नहीं आया. You did not want to accept it. आपने उसको ग्रहण नहीं किया. You retaliated. आप गुस्सा हो गए. My dear brothers and sisters. मेरे प्रिय भाई बहन. Let me tell you. मैं बताना चाहूँ. There are people of this world who watch over your situations. इस संसार के लोग आपकी परिस्थिति को देखते हैं. They watch over your life and your behavior. आपके जीवन को आपके चाल चलन को. Never ignore their testimony. उनकी गवाही को कभी भी दरकिनार ना करें. But it's an opportunity for you to accept. आपके पास एक अवसर है ग्रहण करने का. You could not change your situation. आप अपने परिस्थिति को बदल सकते But God has come to change the situation. लेकिन परमेश्वर बदल देगा. Hallelujah. Hallelujah. Worship God. I need that noise now. Come on. परमेश्वर की आराधना करें.
Hallelujah. As the worship is going to be singing, जैसे worship team गाती है, I want to encourage every one of you still. मैं आपको उत्साहित करता हूँ. This evening is yours. आज की शाम आपकी शाम. Don't feel ashamed of your own situation. अपने परिस्थिति से ना शर्माएं. People may mock at you. लोग आपका मजाक उड़ा सकते हैं. This is a night for you. लेकिन आज का शाम आपका है. Jesus has got the ability. यीशु मसीह के पास ये योग्यता. He has the power. उसके पास सामर्थ है. To change everything in your life. आपके जीवन के सब बातों को बदल देते हैं. Come to Jesus. यीशु के पास आए. यीशु बुलाता तुम्हें. Reveal and display his presence to them. अगर आप मसीही लोग हैं जो
पीछे बैठे हैं, आप इन लोगों के लिए प्रार्थना करें कि परमेश्वर इनको देखे, इन पर दया करे, अपने आप को प्रकट करे। आमेन। आमेन। One more time. Then sings my soul. Minutes, my brother, my sister. Let's give God all the glory for the people who decided and have made the right decision this night. आइए हम परमेश्वर को महिमा दें इन सारे लोगों के लिए जिन्होंने ये निर्णय लिया है कि आज अपना जीवन प्रभु को सौंपें। हम कितने धन्यवादित हैं परमेश्वर के प्रति। I want the YWAM team to come forward, please. मैं चाहता हूँ कि YWAM की टीम सामने आ जाए। All the YWAM team from United States of America, please come in the front. United States के जितने भी YWAM team के लोग आए हैं वो सामने आ जाए। Thank you, Jesus. धन्यवाद यीशु। All those are standing in the front. हर एक लोग जो सामने खड़े हैं। Keep your eyes closed. अपनी आँखों को बंद रखें. And all those who are sitting on the chair. और हर एक लोग जो कुर्सी पे बैठे हैं. Please keep your eyes closed. अपनी आँखों को बंद रखें. I want all the team to come here, YWAM. I want you to help me this night. Stand facing the people. You got some work to do. आपको आज एक कार्य करना है. Stand in a line. सामने खड़े हो जाए एक लाइन. There is work to do. I'm telling you, people, you're so privileged. मैं बता रहा हूँ कि आप लोग कितने भाग्यशाली. The Bible says. Bible बताती है. And the Lord told me before I came from Bombay. और प्रभु ने मुझे बताया कि इससे पहले मैं बंबई से आता. He is so true in His word. वो अपने शब्द में कितना सच्चा है. He said He's going to send foreigners to shepherd us. उसने मुझसे कहा कि वो अपने विदेश से लोगों को भेजेगा अपने चरवाहे के रूप में. These are the people God sent for you. ये वो लोग हैं जिनको परमेश्वर ने आपके लिए भेजा. These are anointed servants of God. ये अभिषिक्त दास हैं परमेश्वर. But God told me before I left. लेकिन परमेश्वर ने मुझे उसी समय बताया जब मैं बंबई से आया. That He is going to send foreigners. कि वो अपने लिए ऐसे विदेशी. What do you mean by foreigners? ये विदेशी का मतलब क्या? It simply means people that you did not know them. इसका साधारण सा मीनिंग यही है जिनको आप नहीं जानते वो आपके लिए विदेशी. But they are people of God. लेकिन वो परमेश्वर के लोग हैं. After I'm going to offer my prayers for all of you. इससे पहले कि मैं आप सबों के लिए प्रार्थना करूं. This team is going to lay hands upon every one of you. ये टीम आपके ऊपर अपने हाथ को रखेगी. And they're going to offer their prayers for you. और वो प्रार्थना करेंगे आपके लिए. And my dear YWAM team. और मेरे जो प्रिय YWAM टीम है. Know for sure, for this reason God has brought you here. आप जान लें कि इस कारण से परमेश्वर आपको यहाँ लाया. Release that prayer from heaven. वो स्वर्ग से उस प्रार्थना को इनके लिए खोल दें. Release and impart it into their lives. उनके जीवन में उसे डाल दें. Not one of them should go unblessed as you lay hands and plead for them. कोई भी आज आशीष के बिना नहीं जाना चाहिए जब-जब आप उन पे हाथ रखें. You are the special messengers of God. आप वो अद्भुत परमेश्वर के संदेश लाने वाले. Are you ready, my YWAM team? क्या आप तैयार हैं? Just wait after I offer my prayer. Just wait up. इंतजार कीजिए मैं प्रार्थना करूंगा और फिर आप जाएं. Are you ready, my people who are in the front? क्या लोग अब तैयार हैं जो सामने खड़े हैं? Have you made up your mind to ask Jesus to change your life? क्या आपने अपने मन को बना लिया है कि आप यीशु से कहें कि आपका जीवन वो बदल दे? Please don't nod your head. You have to reply from your own mouth. अपने सिर को मत हिलाइए अपने मुंह को खोलकर जवाब दीजिए. God wants to hear your voice. परमेश्वर आपकी आवाज सुनना चाहता है. Do you want Jesus to transform your situation? क्या चाहते हैं कि परमेश्वर आपकी परिस्थिति को बदले? Now I'm going to keep my eyes closed. अब मैं अपनी आंखों को बंद रखूंगा. Now I am going to keep my eyes closed. अब मैं अपनी आंखों को बंद रखूंगा. In a little while the servants of God will come and lay hands upon you. और कुछ ही समय में परमेश्वर के दास आपके ऊपर हाथ रखेंगे. The power of God will come upon you. परमेश्वर का सामर्थ्य आपके ऊपर आएगा. Heavenly Father, स्वर्गीय पिता, I stand before your throne of grace at this moment. आपके अनुग्रह के सिंहासन के सामने इस घड़ी में खड़ा हूं. You knew very well in advance who will accept you. आप पहले से ही जानते थे प्रभु की
कौन आपको ग्रहण That is why you have brought them to you. और इसलिए आपने उनको अपने पास लेकर I have done my job, O God. मैंने अपना काम कर लिया है. And how faithful you are that you revealed to me foreigners will come. और आप कितने विश्वासियों के हैं कि आपने इस बात को कहा कि तुम परदेशियों को भेजोगे. To shepherd us. कि हमारे बीच में सेवकाई. Here are these people, O God. यहाँ वो लोग हैं प्रभु. These Americans who are here, ये जो अमेरिका के लोग यहाँ, they have come into our nation, वो हमारे देश में आए, to let us know the same God loves them and loves us. कि हमें वो बताएं कि वही परमेश्वर जो उनसे प्रेम करता है, as they lay hands upon them, और जैसे वो इनके ऊपर हाथ रखते, you will reveal your mighty power upon them. आप अपने सामर्थ्य, you will change the situation. आप उनके परिस्थिति को बदलेंगे. Now the Lord is telling me, अभी परमेश्वर बता रहा है, there is somebody standing here in this crowd. यहाँ कोई खड़ा है इस भीड़ में. You are carrying a tumor in your body. शरीर में एक ट्यूमर लेकर आए. Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? You are here. आप यहाँ पर हैं. The Lord's eyes is upon you at this moment. परमेश्वर की आंखें आपके ऊपर हैं. My dear brother, YWAM team. मेरे प्रिय YWAM team. Now you can go in the crowd and lay hands upon every one of them. आप भीड़ में जाएं और उन पे हाथ रखें प्रार्थना. Amen. Come on. You begin to release God's presence. परमेश्वर की उपस्थिति उन पर खोल दें. You pray for every one of them. उन सब के लिए प्रार्थना करें. Pray short prayers, not long prayers. छोटी प्रार्थना करें, बहुत लंबी नहीं. Pray short prayers and but pray for every one of them. छोटी प्रार्थना हर एक के लिए करते चले जाएं. There is a person in this crowd. यहाँ एक व्यक्ति इस भीड़ में. You are carrying a tumor in your body. आपके शरीर में ट्यूमर लेकर. Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? Leave your place and come in the front. अपना स्थान छोड़े और सामने आ जाएं. Leave your place and come to my left. अपना स्थान छोड़े मेरी बाईं ओर. God wants to heal you. परमेश्वर आपको चंगा करना चाहता है. I see that you are troubled at this moment. मैं देख रहा हूँ कि आप पीड़ित हो रहे हैं. There is pain on your body at this moment. आपके शरीर में दर्द है. Leave your place and come in the front. अपना स्थान छोड़े और सामने आ जाएं. God's power is upon you at this moment. परमेश्वर का सामर्थ्य आपके ऊपर. Heavenly Father. स्वर्गीय पिता. As these servants are praying for every one of them. जब ये दास प्रार्थना करते हैं. Release my mighty anointing upon them. अपने सामर्थ्य अभिषेक को दे. Release them from the clutches of darkness. उनको अंधकार के जकड़न से हटाएं. There is a person here. यहाँ एक व्यक्ति. Who is standing before the stage. वो सामने खड़ा है मंच के. Every night. हर एक रात को. You gnash your teeth. आप अपने दांत को कुटकुटाते हैं. Every night you gnash your teeth. अपने दांत को कुटकुटाते हैं आप. My dear brother. मेरे प्रिय भाई. You are a man. आप एक मनुष्य, आप एक व्यक्ति, आप एक पुरुष हैं जो रात में अपने दांत को चबाते और अपने दांत को आप चबाते रहते हैं। Right now the Lord is telling me, अभी मुझे परमेश्वर बता रहा है। There is a swelling on your throat. आपके गले में एक सूजन है। Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? You are standing in this crowd. आप सामने इस भीड़ में खड़े हैं। Leave your place and come. अपने स्थान को छोड़े सामने। The Lord wants to heal you and deliver you. परमेश्वर आपको छुड़ाना चाहता है। Thank you, glorious Jesus. धन्यवाद महिमा में यीशु। That the life of these people are being transformed. इनका जीवन परिवर्तित हो रहा है। Power from heaven come. Let your mighty power come. There is a young girl here in this crowd. Yes, यहाँ पर एक लंबी लड़की है. You have cut on your body. You have cut your own body. आपने अपने शरीर को काटा है बहुत बार. I can see cuts on your body. आपने खुद अपने शरीर को काटा है. You are still troubled because of an evil spirit. आप अभी भी बहुत पीड़ा में हैं उस दुष्ट के कारण. I can see cuts on your body. आपके शरीर में कटे हुए दाग. There is another person the Lord is telling me. और एक और व्यक्ति है परमेश्वर बता रहा है. There is one of the ear that is affected. Ear is affected. एक कान है आपका जो बीमार है, पीड़ित है. There is blood oozing out from it. आपके कान से खून निकल रहा है. You have faded hearing capacity. आपके सुनने की शक्ति कम हो गई. Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? Leave your place and come in the front. अपने स्थान को छोड़े और सामने. God's healing power is upon you. परमेश्वर की चंगाई सामने. Lord is healing you at this moment. परमेश्वर आपको चंगा कर रहा है. My dear brothers and sisters. मेरे प्रिय भाई बहन. The presence of God is in this place. परमेश्वर की उपस्थिति इस जगह पर है. There is a person the Lord is telling me. यहाँ एक व्यक्ति है परमेश्वर बता रहा है. The Lord is telling me there is a person. परमेश्वर बता रहा है यहाँ एक व्यक्ति है. Sometime back. कुछ समय पहले. You were wanting to commit suicide. आप suicide करना चाह रहे थे. You were trying to throw yourself. You thought of throwing yourself before the train. आप आत्महत्या करने के लिए ट्रेन के सामने चले गए. Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? You were trying that for many days. और आप बहुत दिन कोशिश की है ऐसा करने. You have tried that for many days. आपने बहुत दिन ऐसा कोशिश की. But you never had the guts to do it. लेकिन आपके पास इतनी हिम्मत नहीं. You are also here. आप भी यहाँ पर हैं. Leave your place and come. अपने स्थान को छोड़े और आ जाएं. There is a spirit that is troubling you every day. एक आत्मा है
जो आपको हर दिन सता रही है। All these people whom the Lord is telling me, हर एक लोग जिसके बारे परमेश्वर बता रहा है। The Lord is concerned about you and your affairs. परमेश्वर चिंतित है आपके बारे में। Don't doubt. आप डाउट ना करें। Jesus knows our heart. संदेह ना करें, वो आपके हृदय को जानता है। Jesus knows our situation. यीशु जानता है हमारे परिस्थिति। Leave your place and come here. अपने स्थान को छोड़ो और सामने। The Lord wants to deliver you. परमेश्वर आपको आजाद करेगा। Thank you, Heavenly Father, for this moment. धन्यवाद स्वर्ग के पिता इस क्षण। And thank you for these precious people who have decided to transform their life. धन्यवाद इन अमूल्य लोगों के लिए प्रभु जिनका जीवन बदला। Tonight, giving you an opportunity, O God. आज की शाम एक अवसर आप दे रहे हैं। Take all the glory. आप सारी महिमा लें। Let the heavens open. स्वर्ग खुल जाए। Let your power just descend upon them. आपका सामर्थ्य इनके ऊपर आ जाए। Thank you, Jesus Christ. धन्यवाद यीशु मसीह। For this very crowd that you have selected today. इस भीड़ को लिए जिसे आपने चुना है प्रभु। They are the answers for the people around. क्योंकि वो लोगों के लिए उत्तर होंगे। Who is living in hopelessness, caught up in the pleasures of this world. जो आशाहीन पड़े हैं इस संसार में उनके लिए ये उत्तर। For those people who have the world's spirit within them. उन लोगों के लिए जिसमें संसार की आत्मा आई है। There is a person here. यहाँ एक व्यक्ति है। You lose a lot of money playing cards. आप पत्ते खेलते हैं, ताश खेलते हैं और बहुत सारे पैसे खो दिए। You are a gambler. आप ताश खेलने वाले, जुआ खेलने वाले। Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? You trouble your family for money all the time. आप अपने परिवार को हमेशा चिंतित कर देते हैं पैसों के कारण। You want to become rich overnight. आप चाहते हैं कि रातों रात आप अमीर हो जाएं। But you have created losses for your own family. लेकिन आपने अपने परिवार के लिए इतने सारे दुख को लाया। And you are not worried about it. और आप बिल्कुल चिंतित नहीं है परिवार के। You have a young sister. आपके पास, आपके घर में एक जवान बहन है। Listen to this what I'm saying. इसको सुनिए ध्यान से। You want to propose her. आप चाहते हैं कि आप उसको शादी के लिए प्रपोज करें। To somebody who is very rich but he is worldly. उसके लिए प्रपोज करें जो कि बहुत धनी तो है लेकिन वो सांसारिक। You are proposing your young sister. आप अपनी छोटी बहन को कह रहे हैं। This is a warning from God. ये परमेश्वर की ओर से चेतावनी है। Be careful. बिल्कुल ध्यान दीजिए। Be careful. बिल्कुल सतर्क हो जाइए। Be careful what you are doing. सतर्क हो जाइए आप क्या कर रहे हैं। The person whom you are referring, he is a murderer, the Lord tells me. जिस व्यक्ति का रिश्ता आप अपनी बहन के लिए ला रहे हैं, परमेश्वर बता रहे हैं कि वो एक खूनी है। Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? Leave your place and come. अपने स्थान को छोड़े और आ जाए। You cannot hide in this crowd. आप इस भीड़ में छुप नहीं सकते। But God's compassion is upon you. लेकिन परमेश्वर की दया आप पर है। He is giving you an opportunity to change. वो आपको अवसर दे रहा है बदलने का। Leave your place and come. अपने स्थान को छोड़े और आ जाए। Thank you, loving Jesus. धन्यवाद प्रेमी यीशु। Thank you, loving Jesus, for this moment. धन्यवाद प्रेमी यीशु इस क्षण के लिए। That you created for every one of them. कि आपने समय को हर एक के लिए बनाया। Bless you for this wonderful arrangement. इस आशीषित अरेंजमेंट के लिए। Heavenly Father. स्वर्गीय पिता, as people are lifting up their heart to you, जैसे लोग अपने हृदय को आपके लिए उठाते हैं, and as they're calling your name, और आपके नाम को पुकारते हैं, Lord have mercy upon them, उन पर दया कर प्रभु, release your mighty presence upon them, अपनी सामर्थ्यशाली उपस्थिति को उनके ऊपर, change their heart today, उनके हृदय को बदल दे आज, may they desire for you from today, आपके लिए वो आज से, may they hunger and thirst for you today, आपके लिए भूखे प्यासे हो जाए, Lord I know there is a person here, प्रभु मैं जानता हूँ यहाँ एक व्यक्ति है, the Lord is telling me, परमेश्वर मुझे बता रहा है, you have paid lakhs of money in a government to a government agency, आपने एक गवर्नमेंट एजेंसी को लाखों रुपए दिए हैं, and today, और आज, the creditors are after you. और जो लोगों को आपने पैसा मांगा था वो आपके पीछे पड़े। But you don't have the job. लेकिन आपके पास नौकरी नहीं। Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? You lost all that money. आपने उन सारे धन को Because people promised you government job. क्योंकि लोगों ने आपसे कहा था उसके एवज में आपको एक सरकारी नौकरी। You are also here. आप भी यहाँ पर। Leave your place and come. अपने स्थान को छोड़ो। The Lord is telling me. परमेश्वर मुझे बता रहा है। He is going to change your situation. वो आपकी परिस्थिति को बदलने जा रहा है। He has already arranged a job for you. आपके लिए उसने उस नौकरी को already arrange कर दिया है। How do I know it? मैं कैसे जानूं? It is the Lord who's telling me for you. ये प्रभु है जो मुझे आपके लिए बता रहा है। But it is not in this city. लेकिन वो इस शहर में नहीं है। It is in a different city. वो दूसरे शहर में है। Every desire that you had about the job is going to be fulfilled in that city. नौकरी को लेकर जो भी मनसा आपके अंदर थी उस शहर में वो पूरी की जाएगी। Who is that person? कौन है वो व्यक्ति? Please leave your place and come. अपने स्थान को छोड़कर Thank you, Jesus.
धन्यवाद यीशु। I give you glory and honor. आपको महिमा और आदर दे। For this moment, O Master. आज के समय के लिए स्वामी। For using me to bless these people. मुझे इस्तेमाल करने के लिए कि इनको आशीष आप दे। You be glorified. आप महिमा में हो। Hallelujah. Hallelujah. I rebuke and cancel every power of darkness. हर एक और अंधकार की शक्ति को मैं खुड़कता हूँ। Satan, I rebuke you. शैतान मैं तुम्हें घुड़कता हूँ। You don't have any hold over these people. इन लोगों के ऊपर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है। The Lord Jesus has shed His blood for them. यीशु मसीह प्रभु ने अपने लहू को बहाया है। From today, और आज से, I command you. अब मैं तुम्हें आज्ञा देता हूँ। You have got no power over them. और शैतान तुम्हारा कोई सामर्थ्य नहीं है, कोई अधिकार नहीं है इनके ऊपर। Every mouth that has confessed Jesus as Lord. और हर एक वो मुंह जिसने अंगीकार किया कि यीशु प्रभु है। They will be protected by the Almighty God. वो सामर्थ्य परमेश्वर के द्वारा सुरक्षित किए। Listen to this prayer, O Master, I pray. इस प्रार्थना को सुनिए स्वामी, मैं प्रार्थना करता हूँ। In Jesus' name. यीशु के नाम में। Amen. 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 Hallelujah. जितने लोगों के लिए अभी भविष्यवाणी की गई, जिनके नाम को पुकारा गया या जिनकी परिस्थिति को पुकारा गया है, आप दौड़कर स्टेज में आ सकते हैं। जिनके लिए भी सर ने कहा, कोई बीमारी के बारे में, आत्महत्या के बारे में, धन के बारे में, नौकरी के बारे में, मुझे पता है इस भीड़ में है वो लोग, क्योंकि ये परमेश्वर ने कहा है। दौड़कर आप सामने आ जाए, क्योंकि जब आप इस बात की गवाही देंगे, आप इस बात को कहेंगे कि यीशु मसीह ने आपके लिए कहा है, और जब आप गवाही देंगे, आपकी परिस्थिति सचमुच में बदल जाएगी। हालेलुया। कितने लोग हैं जिनके लिए सर ने कुछ कहा है आज इस प्रार्थना के दौरान में? वो कुर्सी में भी हो सकते हैं, सामने भी खड़े हो सकते हैं। दौड़कर आ जाए स्टेज के सामने। वो पीछे अपने स्थान को ग्रहण कर सकते हैं, और हम भी आपका इंतजार कर रहे हैं कि जिनका नाम पुकारा गया, जिनके परिस्थितियां पुकारी गई, वो जल्दी से सामने आ जाए। इससे पहले कि हम अंत करें, हम उन गवाहियों को सुने। सूचनाएं हैं कि कल 3 बजे से यहां पर प्रार्थना होगा, कल 3 बजे से यहां पर प्रार्थना होगी, और जिन्हें भी काउंसलिंग का जरूरत है वो लोग आ सकते हैं 3 बजे से 4:30 बजे तक। और पर्सनल प्रेयर करवाना है तो आप लोग 3 बजे आ सकते हैं। हमारे जितने कैलिफोर्निया से जो भाई बहन लोग आए हुए हैं, वो लोग आपके लिए प्रार्थना करेंगे, एंड जिनको भी काउंसलिंग का जरूरत है वो काउंसलिंग भी करेंगे। और साथ ही मैं आपको इस बारे में बताना चाहता हूँ कि जो आपको लिफाफा दिया गया है, और साथ ही रिक्वेस्ट प्रार्थना रिक्वेस्ट फॉर्म भी दिया गया है, आप उसमें अपना जो भी प्रार्थना है लिखे, और उसके बाद उसे प्रार्थना करके जो लिफाफा दिया गया है उसमें डालकर, और अपनी स्वेच्छा से, जो कि इतने बड़े प्रोग्राम का जो अरेंजमेंट आप देख रहे हैं, अगर चाहते हैं कि आप भी इस सेवकाई में अपने सहयोग करें, तो स्वेच्छा से जो भी आपके हृदय चलाता है उसे लिफाफा में डाले, और कल के दिन आप उसे जरूर लेके आए। और साथ ही जब यहाँ से आप जाते हैं, मैं इस बारे में आपको सूचना देता हूँ कि जो आशीष आपने पाई है, आपके पड़ोसी में भी ऐसी समस्या है, आप चाहे तो उन्हें
कल के दिन जरूर से लेके आए। कल के लिए आपका एक खास प्रार्थना आपके लिए किया जाएगा और साथ ही आप एक आशीष का कारण भी होने पाएंगे लोगों के लिए। इसलिए जब कल के दिन आते हैं इस प्रोग्राम के लिए लोगों को बोलिए कि बैथनिया में एक प्रार्थना का आयोजन किया गया है, उस मैदान में आप चलो, चाहे वो समस्या तो आप उसे पकड़ कर उसका साथ देकर उसे यहां तक लाए। तो आइए, हमें इस घड़ी अंतिम चरण में है तो हम अपने स्थान में खड़े हो जाएंगे। आइए हम इस घड़ी अपने स्थान में खड़े हो जाए और आज के इस प्रोग्राम को अंत करते हुए हम परमेश्वर का धन्यवाद देते हुए हम प्रार्थना करें। आइए हम प्रार्थना करें। सशक्तिमान अत्यंत दयालु महापिता परमेश्वर पिता, हम आपको धन्यवाद देते हैं आज सुंदर शाम की बेला में। पिता, हम सब प्रभु आपके चरणों के निकट आ पाते हैं। प्रभु जी, हम इसलिए आ पाते हैं पिता क्योंकि ये आपकी योजना है। पिता, हम सबके जीवन से प्रभु जी ये आपकी योजना है। पिता परमेश्वर, पिता हम आपको धन्यवाद देते हैं प्रभु जी कि आपने प्रभु जी ये सुंदर मौका को दिया। प्रेमी पिता परमेश्वर और पिता परमेश्वर, पिता हम आपको धन्यवाद देते हैं खुदावन यीशु आज के सुंदर वर्शिप के लिए। प्रभु जी, वर्शिप हम बहुत अच्छी रीति से कर पाए। प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं। राजा पवित्र आत्मा, हम आपको धन्यवाद देते हैं कि हम इस जगह में एक आत्मा सच्चाई के साथ हम प्रार्थना कर पाए, वर्शिप कर पाए, क्योंकि पवित्र आत्मा यदि आप हमारे बीच में नहीं होते तो प्रभु जी हम विश्वास नहीं कर सकते कि यीशु ही प्रभु है। हम धन्यवाद देते हैं। हालेलुया, स्तुति स्तुति पिता परमेश्वर। आज के वचन के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं। सच में पिता परमेश्वर, आज सुंदर वचन के लिए और पिता परमेश्वर एक एक भाई बहनों के लिए प्रभु जी हम प्रार्थना करते हैं। प्रभु जी जो यहाँ उपस्थित है प्रेमी पिता परमेश्वर, पिता आप पर उनका रिलेशनशिप आप में स्ट्रांग होने के लिए हम प्रार्थना करते हैं प्रेमी पिता परमेश्वर। और पिता परमेश्वर होने दीजिए पिता कि जो वचन आज ये सुने हैं प्रभु जी वो वचन इनके जीवन में 100 गुना फलवंत होने पाए। मेरे पिता, निश्चय पिता हम विश्वास करते हैं। आपका वचन कहता है कि यदि तुम विश्वास करोगी तो तू प्रेमी पिता परमेश्वर उस वचन प्रेमी पिता परमेश्वर तो उस उपकार को देखोगी, चमत्कार को देखोगी। हाँ पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं प्रेमी पिता कि हम इनके जीवन में उस मिराकल्स को देखने के लिए जा रहे हैं। प्रेमी पिता परमेश्वर, हम आपको धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। और जब ये जाते हैं प्रेमी पिता परमेश्वर, इनकी रक्षा रखवाली कीजिए प्रभु जी कि अपने घर तक सुरक्षित पहुँचने पाए। प्रेमी पिता परमेश्वर, पिता हम धन्यवाद देते कि आप हमारे साथ है और आपका वचन कहता है प्रभु जी कि आप हमें कभी भी नहीं छोड़ेगा और कभी भी नहीं त्यागेगा। प्रेमी पिता परमेश्वर, हम धन्यवाद करते हैं खुदावन यीशु इस पूरे ग्राउंड को पिता परमेश्वर फिर से आपके पवित्र लहू में छिपाते हैं ताकि जब हम कल आए प्रभु जी तो प्रभु जी हम फिर से प्रभु जी एक मन एक आत्मा होके प्रभु आपके नाम की स्तुति महिमा करने पाए प्रभु जी। और पिता परमेश्वर, और भी आत्माएं प्रभु जी बचने पाए और भी लोग प्रभु जानने पाए कि तू ही जीवित परमेश्वर है मेरे खुदावन यीशु, तू ही मांग सकते हो जीवन में मेरे प्रेमी पिता परमेश्वर। पिता धन्यवाद हर एक चीजों के लिए प्रभु जी। हाँ पिता, हर एक छोटी से छोटी चीजों के लिए प्रभु जी हम आपको धन्यवाद करते हैं यीशु। धन्यवाद, सारा आदर महिमा गौरव प्रशंसा पिता हम आपको देते हैं प्रभु जी। और ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। सुनिए और दया से स्वर्ग राज में ग्रहण कर लीजिए। आमेन। आइए हम इस घड़ी अनुग्रह वचन का एक साथ में बोलेंगे और हमारे प्रभु यीशु ख्रीस्त का अनुग्रह, ईश्वर पिता का प्रेम और पवित्र आत्मा की सहभागिता हम सबों के संग साथ हुए। आमेन। सब बोलेंगे आमेन।